हेलो मिस्टर अजय, प्लीज पिक अप द कॉल। अजय जी, किसी ने आपको तहे दिल से याद किया है। मिस्टर अजय, आपके चाहने वाला का कॉल आया है। अजय जी, कृपया एक नज़र अपना फ़ोन पर दीजिए। हेलो मिस्टर अजय, प्लीज पिक अप द कॉल। आप किस काम में व्यस्त हैं अजय जी? कोई आपसे बहुत ही अर्जेंट बात करना चाहते हैं। आप जहाँ भी हैं अजय जी, कृपया अपना कॉल उठाइए। आपकी फ़ोन की रिंग बहुत देर से बज रही है। हेलो मिस्टर अजय, प्लीज पिक अप द कॉल।